हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं सेटअप को साउंड टेस्टिंग करने, जिसमें मैं डीबी मीटर से चेक करके आपको दिखाऊंगा। हालांकि यहाँ पे हमने साउंड को थोड़ा सा कम करके चेक किया था। हम देखना चाहते थे कि डीबी मीटर में हम अगर चला रहे हैं उसके हिसाब से तो कितना चला सकते हैं, लेकिन रिज़ल्ट आप पहले से ही जानते हैं दोस्तों, और लगभग सभी डीजे वाले भाई जानते ही हैं। जनरेटर के आवाज़ में ही वो 80 या 75 dB के पार जा रहा था, जिसमें हम लोग सेटअप को 1% का साउंड नहीं दिए थे, मतलब आवाज़ खुले ही नहीं थे, और 80 dB से ऊपर वो जा रहा था। क्योंकि 20 kV का जनरेटर है तो समझ ही सकते हैं, डबल इंजन है तो थोड़ा सा आवाज़ ज़्यादा करेगा ही, लेकिन डीबी मीटर में क्या चलाएंगे। लेकिन रखना पड़ता है, नियम बने हुए हैं तो क्या करें। और यहाँ पर मैं आपको इसी चीज़ का वीडियो दिखा रहा हूँ, छोटा सा वीडियो रहेगा दोस्तों। और हाँ, यहाँ पर जो साउंड टेस्टिंग वीडियो है ना, वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी के माइक से हमने रिकॉर्ड किया हुआ है। मतलब जो कैमरा में माइक यूज़ किए हैं वो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का है। तो बिल्कुल हेडफोन लगा लीजिएगा ताकि आपको इसका जो वॉइस क्वालिटी है सेटअप का वो अच्छे से समझ में आए। क्योंकि एक दो भाई बोल रहे थे कि भैया पहले जैसा सेटअप नहीं बज रहा, तो ऐसी बात नहीं है भाई, सेटअप काफ़ी तगड़ा बज रहा है, लेकिन माइक जो है अच्छे क्वालिटी के यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से आवाज़ एकदम क्लियर रिकॉर्डिंग हो रहा है, एकदम क्लियर रिकॉर्ड हो रहा है आवाज़ जो है। इसलिए वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं नॉर्मली स्पीकर फ़ोन से जब आप सुन रहे हैं मोबाइल के स्पीकर से तो कम लग रहा होगा, लेकिन काफ़ी ख़तरनाक बजता है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर नहीं करते हैं, लगा लीजिए अपना हेडफोन, आइए इसका साउंड टेस्टिंग सुनते हैं। और डीबी मीटर में आप देखिएगा किस कंडीशन में वहाँ पे साउंड देखने को मिल रहा था, जहाँ पे आवाज़ नहीं रहता है फिर भी उसका डीबी मीटर से 75 से 80 डेसिबल जो है शो करता है। तो आइए इसका साउंड टेस्टिंग देखते हैं। गाड़ी आज हमारा फुल लोड पे है। बस
दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही। फिर मिलते हैं किसी और अच्छे नए वीडियो के साथ। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।